Astra means the body became weapon. You don't need somebody, you go and punch the iron bar. Body became iron bar. It's called Astra Sariram. So like this, like 8 Sariram. So the Meipadam will open the 8 Sariram. It's called Ashtama Siddhi. First basic steps of the Meipadam. It's understanding your capability and the health capability, mind capability. Bash the people, break the tree from your body. So that much strength you can get benefit from Meipadam. So, Ashan, apart from health benefits and understanding the body, does Meipadam also advance you in some, any other aspect, spiritual or anything else? Or does it make you better for something else? Yeah, first basic steps of the Meipadam, it's understanding your capability and health capability, mind capability. From that, they called Kshatriya Degam. Degam means Sariram. The 8 type of Sariram we have. So the 8 Sariram, first Sariram called Kshatriya Degam. We already have the videos about 8 different Sarirams and what are the Sariram will use for this in the planet. Okay. So first Sariram is become a Kshatriya Sariram. But from the Kshatriya Sariram, you go for other one. Okay, Astra Sariram. Astra means the body became weapon. You don't need somebody, you go and punch the iron bar. Body became iron bar. It's called Astra Sariram. So like this, like 8 Sariram. So the Meipadam will open the 8 Sariram. It's called Ashtama Siddhi. So the mind level, 8 Siddhis in mind, 8 Siddhas in the body. So most people, we do the Ashtama Siddhi from the knowledge level. From physical level, you can learn from the Meipadam only, develop from the physical level, Ashtama Siddhi, one Sarirar and then other Sariram. Like this, 8 Sariram will be transform your body. So the transformation is happening without your conscious. You understood that point? Yes. So, Ashan bol rahe hain ki hamari sharir, jo sharir hote hain, wo 8 prakar ke hote hain. Aur ye jo Meipadam hai, jaise aap shuru kariyega, to sabse pehle aapko kshatriya sharir milti hai. क्षत्रियों की शरीर जो कि वॉरियर की शरीर, उसके बाद आपको अस्त्र शरीर मिलता है जो जिसमें आपकी जो शरीर है वो खुद ही एक अस्त्र बन जाता है, वेपन बन जाता है। आपने सुना होगा या देखा होगा कि लोग लोहे की बार को मार सकते हैं, बड़े बड़े चट्टानों पर मार सकते हैं, वो इसलिए कर सकते हैं क्योंकि उन्होंने अपने शरीर को ढाल के खुद के शरीर को अस्त्र बना लिया है। तो इसी तरीके से 8 अलग तरह के शरीर होते हैं, इनकी ज्ञान आशन ने एक अलग वीडियो में दे रखी है, आप उन्हें देख सकते हैं। ये Meipadam के प्रैक्टिस से धीरे धीरे आपका शरीर ट्रांसफॉर्म होते हुए ये 8 शरीर पे लेवल वाइज आगे बढ़ता है और ये कॉन्शियसली कुछ नहीं करना पड़ता है, ये अपने आप होता है। इसी तरीके से 8 अलग अलग मन के स्टेट्स हैं, वो स्टेट्स को अष्ट महासिद्धि कहते हैं। तो जो मन के स्टेट्स हैं उसके बारे में तो लोग बात करते हैं, बट शरीर के जो अष्ट महासिद्धि हैं उनके बारे में लोग नहीं जानते हैं ज़्यादा। Meipadam जो है आपके मन और शरीर दोनों को अष्ट महासिद्धि दिलाने में मदद करता है। तो ये था Meipadam के बारे में। अब मैं आपको एक अलग कला के बारे में बताना चाहूँगा जिसे Karlakattai कहते हैं। Karlakattai एक वो आर्ट है जिससे लोग वेपन ट्रेनिंग शुरू करते थे। Meipadam से पहले शरीर को स्ट्रांग किया जाता था, शक्तिशाली किया जाता था, आपको अपनी बॉडी को हील करना सिखाया जाता था। जब एक योद्धा तैयार किया जाता था तो पहले उसके शरीर स्ट्रांग होनी चाहिए, फिर उसे खुद को ठीक करना आना चाहिए, क्योंकि जब आप अस्त्र शस्त्र उठाएंगे आपकी बॉडी में डैमेजेस होगा, या खुद से या दूसरे से, उसको हील करना सीखते थे Meipadam से। उसके बाद एक अलग ट्रेनिंग होती थी, प्रशिक्षण होता था जिसे Karlakattai कहते थे, और वो Karlakattai का जो प्रशिक्षण है वो लोगों को अस्त्र उठाने से पहले दिया जाता था। Karlakattai से ही ट्रेन होके फिर अस्त्र दिया जाता था। तो हम लोग अब उसकी बात करेंगे। सो आशन, आई जस्ट एक्सप्लेन दैट Karlakattai वॉज यूज टू ट्रेन फॉर द वेपन्स एंड Meipadam वॉज मेड फॉर मेकिंग देम स्ट्रांग इनफ एंड हैव द हीलिंग एबिलिटी बिफोर दे टेक द वेपन्स। द वॉरियर बॉडी कम फ्रॉम Meipadam, यस, बट स्ट्रेंथनिंग योर बॉडी, स्ट्रेंथनिंग बॉडी विल कम फ्रॉम Karlakattai। सो योर वॉरियर बॉडी यू हैव, देन विथ योर ओन बॉडी विदाउट एनी वेपन योर बॉडी बिकम योर वेपन। यस, यू ऑल ह्यूमन वेपन्स विदाउट एनी वेपन्स यू होल्डिंग।
from your body become you bash the people that break the tree from your body. Yeah. So that much strength you can get benefit from Meipadam, from strengthening the core, strengthening again with the Karlakattai, holding a weapons. तो आशन कह रहे हैं आपका शरीर जो है वो अस्त्र इतना तो Meipadam से हो जाता था कि आप जाके किसी पेड़ को धक्का मार दीजिए पेड़ गिर जाए, इतना Meipadam कर देता था। इसके बाद जो स्ट्रेंथ आती थी, जो हम लोग कहानियाँ सुनते हैं ये राजा लोग इतने बड़े बड़े तलवार उठाते थे, तो जो स्ट्रेंथ आती है उसके लिए Karlakattai ट्रेनिंग होता है। Karlakattai, डू यू वॉन्ट टू टेल समथिंग अबाउट Karlakattai? बट इन नेक्स्ट वर्जन वी टॉक अबाउट द Karlakattai। Karlakattai इट्स वन ऑफ द स्ट्रेंथ ट्रेनिंग फॉर ऑल द वॉरियर्स, द सेकेंड लेवल कोर्स फ्रॉम इन शरीरा। फर्स्ट यू आर स्टैंडिंग एंड मूविंग, इट्स अ बॉडी Meipadam। आफ्टर देर इज कॉल्ड उडर कट्टुपाड़म, इट्स अ बॉडी फिट एक्सरसाइज। सो दैट इज अ कोर स्ट्रेंथनिंग, इंक्रीज द core strengthening. After the core strengthening is called floor exercise. So how do you from the floor, you call it basti, vishnu dandal, gaja dandal, a lot of danda you can put it with the exercise from the floor exercise. So three process: standing, moving, strengthening with udarkattu, and then floor exercise. Three process of Meipadam three level. After the three level udarkattu tarapadam finish, after only the Karlakattai you take. So आशन कह रहे हैं कि Karlakattai के बारे में कभी और बताया जाएगा, क्योंकि खड़ा होके सिर्फ शरीर को हिला के जो स्ट्रेंथ आती है उसका कला Meipadam। उसके बाद उडल कट पादम जो है वो शरीर को मजबूत करने की ये है, कला है। तो उडल मतलब शरीर हुआ, कट मतलब स्ट्रेंथ हुआ या शक्ति, और पादम तो आपको बता चुका हूँ लेसन सीखना। उसके बाद आता है थरई पादम, उसमें जमीन पे एक्सरसाइजेस होती हैं, सारे जो मूवमेंट्स होंगे, जो भी एक्सरसाइजेस होंगे, व्यायाम होंगे, उस जमीन पे, उससे आपको और स्ट्रेंथ मिलेगा। उससे उसकी ट्रेनिंग के बाद ही लोग कुश्ती लड़ सकते हैं, जो मल्लयुद्ध जिसे कहते थे, जो भीम और हनुमान जी करते थे, वो थरई पादम से उसके लिए ट्रेनिंग की जाती है। इन तीनों के बाद फिर Karlakattai दिया जाता है, वो Karlakattai के बाद आपको वेपन्स दिया जाता है। आपको तलवार पहले दिन कोई नहीं दे सकता, क्योंकि तलवार का वजन 6-7 किलो से ऊपर होता है, और अगर आपको लड़ना है तो 5-10 मिनट की लड़ाई नहीं होती, वो आपकी जान की बात होती थी। आपको घंटों वो तलवार चलाने की शक्ति चाहिए, और वो शक्ति आएगी कहाँ से? कंटिन्यूअसली अगर आप 10 लोगों से घिरे हुए हैं और घंटों आपको एक 7 किलो का वेपन घुमाना है, तो इसके लिए ये ट्रेनिंग होता था। इन सब के बाद Karlakattai दिया जाता था, Karlakattai का वजन धीरे धीरे बढ़ाया जाता था, तब जाके कहीं अंत में आपको असली तलवार दिया जाता था। तो उसके बारे में हम लोग कभी और बात करेंगे, फिलहाल के लिए यहाँ पे हम लोग स्टॉप करेंगे। थैंक यू थैंक यू थैंक यू आशा थैंक यू सो मच।